बाइक के किल स्विच को दबाने के बाद क्या आपने इस आवाज को सुना है? ये आवाज है आपके फ्यूल पंप्स की जो तैयार हो रहे हैं आपकी राइड के लिए। जब गाड़ी बंद होती है तब इसके सिलेंडर में जरा सा भी फ्यूल नहीं होता है। इसके लिए जब भी आप किल स्विच को दबाते हो, फ्यूल पंप थोड़ा सा फ्यूल सिलेंडर में छिड़क देता है ताकि इंजन का स्टार्टअप इजीली हो पाए। और इसीलिए जब आप किल स्विच दबाते हो, आपकी बाइक एक हल्की सी बजिंग की आवाज निकालती है। अगर आपने कुछ नया सीखा तो स्वाइप लेफ्ट करके मुझे फॉलो जरूर कर लेना।